हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। तो आज की हमारी रेसिपी है पिज़्ज़ा ब्रेड। देखिए, पिज़्ज़ा ब्रेड बनाने के लिए हमें चाहिए ब्रेड्स और फिर पिज़्ज़ा सॉस और मोज़रेला चीज़। हम इसको स्प्रेड कर देंगे। देन हम इसमें अपनी चॉइस की कोई भी वेजी ऐड कर सकते हैं। मैंने इधर ऐड की है अनियन, टोमेटो एंड कैप्सिकम। फिर उसके बाद हम माइक्रोवेव को कन्वेक्शन मोड पे 180 डिग्रीज़ के लिए सेट करेंगे। उसको प्री हीट करके 10 मिनट्स के लिए रख देना है। उसके बाद हमारा पिज़्ज़ा ब्रेड रेडी हो जाता है। इसके ऊपर हम टॉपिंग्स डालेंगे, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स, केचप की, और इसको पेयर कर सकते हैं हम कोल्ड ड्रिंक या जूस के साथ। इधर मैं अपने बेटे को जूस दे रही हूँ। यू कैन पेयर